एक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त जो है वो टाइपिंग करने के लिए मैं दावत दे रहा हूँ नसीर को, नसीर वल्द शबीर हुसैन। नसीर बेटा अगर आप रेडी हैं तो आ जाएं, टाइपिंग का टेस्ट है आपका। शाबाश शाबाश शाबाश। वालेकुम सलाम। आप इस कॉलेज के सबसे बेहतरीन स्टूडेंट हैं, क्योंकि आपका जो है वो एक हाथ मैं जानता हूँ कि काम अच्छे तरीके से नहीं करता, लेकिन इसके बावजूद आप जो है वो बड़ा अच्छा वर्क जो है वो कर रहे हैं। दे दें मुझे अपनी बुक्स। शाबाश। अच्छा, होम रो का टेस्ट है आपका भी। टाइपिंग बुक किधर है? वो इधर, वो भी ले आए, टाइपिंग बुक भी ले आए। अच्छा जी, नसीर से एक सवाल भी पूछना है हमने। अभी जो है वो टाइपिंग बुक लेने के लिए चला गया है नसीर। क्वेश्चन इससे पूछ लेते हैं फटाफट कोई। खैर, एक पाँव भी नहीं काम कर। ओहो, चले खैर बेटा, इंशाल्लाह जो है वो सब बेहतर हो जाएगा। पीछे अल्लाह ताला बेहतर करेगा। अच्छा बेटा, खैर आप वर्किंग कर रहे हैं, यहाँ पर कुछ राय तो आपके लिए होगी, लेकिन चूँकि बाकी सारे लोग भी इसी बैच के अंदर शामिल हैं तो यहाँ पर वर्किंग अपनी अपनी है। यहाँ पर जो आपका स्कोर आएगा वही जो है वो दर्ज किया जाएगा। हाँ, अलबत्ता आपको जो है वो 10 नंबर एक्स्ट्रा हम जो है वो ज़रूर देंगे, ठीक है, क्योंकि आप जो है वो सिर्फ एक हाथ से टाइप करते हैं। हाँ जी, टाइप एक ही हाथ से आप जो है वो एक दो टाइप, उंगली भी चला लेता हूँ। एक दो उंगलियां भी चला लेते हैं। ठीक है, होम रो है आपका भी। जी, अच्छा, मैं आपसे एक दो सवाल कर लूँ इससे पहले, कुछ क्वेश्चंस कर लें। अच्छा नसीर बेटा, मुझे ये बता दें कि इंटरनेट एक्सप्लोरर क्या होता है? ये जो यहाँ पे होता है, ये नज़र आ हाँ जी, ई का साइन बना हुआ है। ब्राउज़र है, ब्राउज़र है, ये एक ब्राउज़र है जो इंटरनेट को ओपन करने के लिए इस्तेमाल ओपन करने के लिए इस्तेमाल होता है। हाँ। कौन सी किस कंपनी ने बनाया है, पता है कुछ? माइक्रोसॉफ्ट MS। माइक्रोसॉफ्ट कंपनी। शाबाश नसीर, वेरी गुड बेटा। इसका मतलब है आपकी तैयारी पूरी है। अगर आप रेडी हैं तो फिर आप चले जाएं अपने जो है वो अपने कंप्यूटर पे और जो है वो टाइपिंग करें। शाबाश शाबाश शाबाश। आप ऐसा करें बेटा, लॉन्ग पे ना करें, आप जो है वो नॉर्मल पे करेंगे। नॉर्मल पे कर लेंगे। नॉर्मल पे देख लें, अगर जो है वो आपको लगता है कि ज़्यादा टाइम इससे लगेगा करेंगे। ठीक है, अगर लॉन्ग पे कर सकते हैं तो ठीक है, अदरवाइज़ ये मैं आपको अपनी तरफ से रायत दे रहा हूँ। कोई बात नहीं, लॉन्ग पे करें लॉन्ग पे। ठीक है, शाबाश। ये रीसेट कर लें। हाँ बिल्कुल, रीसेट कर लें। अच्छा उस्मान, मैं चाहूँगा कि टाइपिंग करते वक्त इसके हाथ भी जो है वो दिखाए जाए नसीर के, ताकि जो है वो ये कंफर्म हो सके कि ये बच्चा जो है वो स्पेशल बच्चा है हमारे पास। और भी स्पेशल बच्चे हैं हमारे पास जिनको जो है वो रिदम के अंदर जब उनकी बारी होगी टेस्ट की तो वो भी सामने आते जाएंगे। यस नसीर, शाबाश शाबाश बेटा। भले आप एक हाथ से काम कर रहे हैं लेकिन अच्छा काम कर रहे हैं। खैर, स्कोर आपने जो भी आपकी जो है वो टाइपिंग आती है बिल्कुल जो है वो आप बेफिक्र होकर लिखें। गुड। इसमें वीडियोस हमें मिल रही हैं। नसीर ज़ाहिर स्पेशल बच्चा है, इसके अलावा 20 स्पेशल बच्चे हैं। साथ में बताता जाऊँ कि नसीर जो है ये MA का स्टूडेंट है, साथ साथ ये अपनी स्टडी जो है वो जारी रखे हुए है, साथ जो है वो कोर्सेज़ वगैरह जो है वो कर रहा है। लेकिन इसके बावजूद नसीर जो है वो जॉबलेस है, क्योंकि बदकिस्मती से हमारे पास मज़दूरों के लिए इतनी सीटें नहीं होती, ना ही गवर्नमेंट इतनी सीटें जो है वो अप्लाई रखती है कि इस जैसे बच्चे जो है वो बासानी कहीं पर काम कर सके। तो इस ऐसे जो है वो बच्चे ज़्यादा मुस्तहिक होते हैं अदारों में काम करने के लिए, क्योंकि ये जो है वो फुली तौर पर दूसरी वर्किंग जो है वो परफॉर्म नहीं कर पाते। तो कंप्यूटर इनके लिए बरकैफ एक आसान जॉब हो सकती है। शाबाश नसीर बेटा, बाकी आपकी प्रैक्टिस पे है। होम रॉक स्पीड आपकी 31। क्या लेना है?
ले ले बेटा, टाइपिंग पे इधर आओ वारिस, इधर आओ। क्या कर रहे हो बेटा? आप टाइपिंग पे, आपका टेस्ट है, थोड़ी देर के बाद आप फिर मोबाइल लेके जा रहे हो। मोबाइल आप अपना रख दो इधर मेरे पास ही और टाइपिंग करो, जो अच्छी बात है। थोड़ी देर नहीं बेटा, टाइपिंग कर दो। आज आपका टेस्ट है, आज आप टेस्ट अच्छे तरीके से दे दो, फिर उसके बाद भले आप गेम खेल लिए तो जितनी भी स्पीड आए, ये तो जो है वो बात नहीं है, जितनी भी हो गए कंप्लीट। वेरी गुड यार, शाबाश। 24 आपकी जेन्युइन स्पीड है, तो हम इसको जो है वो 34 लिखेंगे बेटा, क्योंकि ये एक हैंड से जो है वो लिखी गई है। 10 नंबर जो है वो ज़्यादा स्पेशल बच्चों के लिए हमारे होते ही हैं, तो 10 नंबर आपको इजाफी मिल गए हैं बेटा। आप पासिंग मार्क्स तक आने योग्य जो है वो अब हो गए। इससे पहले थोड़ी कम थी स्पीड, इसका मतलब आपके हाथ चलने लग गए हैं। तो ठीक है, पहले टेस्ट है, अभी जब आप और ज़्यादा आगे बढ़ेंगे तो ज़्यादा मज़ीद बेहतर हो जाएगी। तो इस वक्त 34, 1 मिनट बेटा, 34 वर्ड पर मिनट आपकी कॉपी पे हम दर्ज कर रहे हैं फाइनल, और इसी बेस पर हम आपका रिज़ल्ट भी जो है वो बनाएंगे। रायत आपको जो मिलनी थी वो यहीं पे जो है वो मिल चुकी है। शाबाश मेरा बेटा, चले जाएं। ठीक है, ओके।